अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहसान और आप देख रहे हैं क्रेज़ी सैलड। और आज हम बनाने जा रहे हैं ग्राटो जलेबी। तो जलेबी रमज़ान हो और जलेबी ना हो, आई मीन दैट वोंट मेक एनी सेंस। तो रमज़ान में समोसा और जलेबी दे आर काइंड ऑफ इंटेग्रल पार्ट। आई एम नॉट सेइंग दोज आर हेल्दी चॉइसेस, बट समहाउ पीपल लव टू ईट समोसाज, कचूरी, पकौड़ाज ड्यूरिंग रमज़ान मोर देन एनी अदर टाइम। वाई? आई हैव नो आइडिया, डोंट आस्क मी, आस्क समवन एल्स। तो लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं ग्राटो जलेबी। तो ग्राटो जलेबी आपने उम्मीद है लाहौर में, रावलपिंडी में ट्राई की होगी, दे आर वेरी फेमस। लेकिन आज हम बनाने जा रहे हैं घर पे। तो इट्स सो सिंपल रेसिपी। आपको चाहिए शुगर सिरप, जिसके लिए आपको पानी चाहिए और चीनी चाहिए। बैटर के लिए आपको सिर्फ चाहिए पानी, आटा एंड यीस्ट। हाउ सिंपल देन दैट इट कैन बी। चलिए और बनाते हैं ग्राटो जलेबी।